ये एक कहानी है एक बूढ़े आदमी की जो बहुत खुश होकर पास्ता खा रहा था। अचानक एक हाथी आता है और उसका सारा पास्ता खा जाता है। फिर वह भाग जाता है। बूढ़ा आदमी गुस्से में उसका पीछा करने के लिए एक छड़ी लेकर दौड़ता है। बूढ़ा आदमी अपने घर में अकेला बैठकर रोने लगता है। तभी हाथी उसे दूर से देखता है और उसे देखकर बहुत दुखी हो जाता है। हाथी को महसूस होता है कि उसने गलत किया है और वह तय करता है कि वह बूढ़े आदमी के लिए पास्ता बनाएगा जो उससे भी ज्यादा स्वादिष्ट होगा। हाथी पास्ता बनाता है और फिर बूढ़े आदमी को बुलाता है। बूढ़ा आदमी जब पास्ता देखता है तो वह बहुत खुश हो जाता है। दोनों एक साथ पास्ता खाते हैं और अच्छे दोस्त बन जाते हैं।